Hello bachon, let's read this question. The question says two friends are eating together on a dining table. One of them suddenly starts coughing while swallowing some food. तो ये जो coughing है इसकी would have been due to improper movement of क्या पूछा जा रहा है कि coughing जो है ये किसके improper movement की वजह से हुई है। तो ऑप्शन गिवन है टंग, एपिग्लोटिस, डायफ्राम या फिर नेक। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या होता है जो फेरिंग्स होता है pharynx सर्व करता है एज अ कॉमन पैसेज फॉर फूड फ्लूइड्स एंड एयर के लिए जो कॉमन पैसेज होता है दैट इज pharynx। तो जो एपिग्लोटिस होता है एपिग्लोटिस ये फ्लेक्सिबल फ्लैप होता है एट द सुपीरियर एंड ऑफ द लैरिंग्स इन द थ्रोट। तो ये एक्ट करता है एज अ स्विच बिटवीन एक्ट करता है एज अ switch between the larynx and the esophagus, between the larynx and the esophagus, तो ये परमिट करते हैं एयर को टू एंटर द ट्रैकिया एंड देन टू द लंग्स। एयर को परमिट करते हैं ट्रैकिया में एंटर कर सके एंड बाहर से जो एयर है ये मूव करती है टू द लंग्स एंड जो है फूड वो पास ऑन होता है टू द गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में मूव करता है। तो हम जब खाते हैं खाते समय बात करते हैं तो जो फूड है वो एंटर कर जाता है ट्रैकिया में किसके इम्प्रॉपर मूवमेंट की वजह से एपिग्लोटिस के इम्प्रॉपर मूवमेंट की वजह से जो फूड है वो ट्रैकिया में गलती से एंटर कर जाता है जिसकी वजह से क्या होता है कफिंग होता है, खांसी आता है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा एपिग्लोटिस। रिमेनिंग ऑप्शंस जो इनकरेक्ट है। आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल। बेस्ट ऑफ लक।